हेलो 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 गाइस। तो हम आ रखे हैं पंडा धारे पे और अभी हम यहाँ से भर रहे हैं पानी, तो आपको दिखाते हैं। तो हमारे बड़े भाई कभी भाई कनाल छिना से हैं। तो ये धारा आप देख सकते हैं पंडा का बढ़िया, और भोलेनाथ हमारे साथ हैं। तो बहुत ही बढ़िया बना रखा है, कलाकारी देख सकते हो, बहुत ही भयंकर। इसका मैंने पहले भी दिखा रखा था। और आज मौसम देख सकते हो दोस्तों, कहीं बादल है कहीं नकम है। और हम जा रहे हैं चंडा, कहीं फंसते हैं नहीं फंसते हैं देखना पड़ेगा। तो यार दोस्तों पहुंच चुके हैं हम चंडाक पे। तो देख सकते हैं क्रॉस पे अभी हम हैं, और ये सामने मेघना और अपना प्यारा पिथौरागढ़ शहर आप देख सकते हैं दोस्तों। और बादल भी लगे हैं, देखते हैं साथ देते हैं नहीं देता आज मौसम। तो दोस्तों आज हम अपने बड़े भाई के साथ आ रखे हैं, कवि भाई के साथ। ये कनाल छिना से है। तो कैसा लग रहा है आपको आज चंडाक पे? बढ़िया। मौसम भी फुल बढ़िया है। भाई का कब से मन हो रखा था बड़े भाई का, आते हैं आते हैं आते हैं, तो फाइनली आज हम पहुंच चुके हैं। तो कैसी है जगह चंडाक? बढ़िया एकदम। हाँ तो कैसी है फिर जगह भैया? एकदम ब्यूटीफुल सो एकदम बढ़िया ब्यूटीफुल, मजा आ गया। मजा आ गया। क्या कहते हो, कनाल छिना में भी है कुछ ऐसा स्पॉट? स्पॉट ज्यादा नहीं हुआ, कहीं पर कहीं कहीं पे है मतलब कहीं कहीं बढ़िया। पे पर हुआ, देखा हुआ आपने। तो दोस्तों देख सकते हैं पिथौरागढ़ लाजवाब, यहाँ से बढ़िया लग रहा है।